सीढ़ियां चढ़ते समय घुटनों से कट कट की आवाज आती है। आपको कहा जाता है ये उम्र का असर है, लेकिन सच ये नहीं है। असल वजह है वीक क्वाड्रिसेप्स। जब ये मसल्स कमजोर हो जाते हैं तो वो शॉक एब्जॉर्बर की तरह काम नहीं कर पाते और जॉइंट्स पर स्ट्रेस बढ़ जाता है। सॉल्यूशन? वॉल सिट, दीवार का सहारा लें, 90 डिग्री पर बैठें और होल्ड करें। जलन और कंपन फील हो, यही साइन है कि मसल्स एक्टिवेट हो रही हैं और स्टेबिलिटी वापस बन रही है। रेगुलर प्रैक्टिस से नी सपोर्ट इंप्रूव होता है और जॉइंट प्रेशर कम होता है। अगर घुटनों में पेन है तो विजिट करें डॉक्टर बारियार्स फिजियोथेरेपी एंड न्यूरो रिहैबिलिटेशन।